पहले ये बाजा आप ऐसे रख के पहले ये स्लाइडिंग पूरा एकदम सबसे किनारे सरका लीजिए, ठीक है। अब आपको करना क्या, ये कपलर सिंगल कर लीजिए, ठीक है। और फिर ये जो सब स्टॉपर है आप मतलब पहले तो सब स्टॉपर है, सब स्टॉपर टोटल बंद कर लीजिए, ठीक है। अब एक एक स्टॉपर खींचिए, ठीक है। एक स्टॉपर खींच के अब ऐसे बजाइए, पूरा रीड ऐसे बजाइए, ठीक है। अगर इसमें नहीं आपका झंझना रहा है तो ये वाला आपका बॉक्स ठीक है, इसको बंद करिए। अब सेकेंड वाला स्टॉपर खींचिए, ठीक है। आप पूरा रीड बजाइए, ठीक है। फिर ये भी सही है तो इसको बंद करिए, ये वाला खींचिए, ऐसे पूरा बजा के देख लीजिए। जो रीड में आपका करेगा तो फिर ऐसे उसको रीड वही छोड़ दीजिएगा, जैसे जिस पे झनझन करेगा तो उसको आप खींच के देख लीजिएगा किस पे झंझन, तो वो स्टॉपर उसी तरह खुला रहने दीजिएगा। फिर यहाँ से बाजा खोल के ऐसे आप देखिएगा। आप जैसे देखिए ये वाला स्टॉपर देखिए, ये वाला मतलब ये वाला आपका उठा हुआ है ना, मतलब ये स्टॉपर मतलब इसका मतलब ये पहले का आपका फ्रेट है, ठीक है। तो इसका मतलब आपको यही रीड को टच करना है, मतलब इसी रीड में आपका बजिंग हो रहा है। ये दोनों आपका रीड फ्रेश है, ठीक है। तो आप गिनती गिन लीजिए चाबी का, जो जो आपका नंबर झंझना रहा है उसको नंबर गिनती गिन के एक पहले तो ऐसे बन का कोई पत्ती ले लीजिए, घर में कोई टूटा चम्मच हो तो उसको तोड़ लीजिए, पीछे का डंठी आगे घिस के एकदम पतला कर लीजिए, ठीक है, ब्लेड के तरह, ठीक है। ऐसा इस तरीके का को बनाना है चम्मच के तरह, ताकि जिससे आप पत्ती ऐसे टुनटुना सकिए ऐसे, ठीक है। तो फिर आपको देखना ये है कि जो नंबर का है ऐसे आप ऐसे जब उसको ऐसे जब टुनटुनाएंगे ना तो वो खुद ही झन आवाज़ देगा। काट दो, ठीक है। तो ये झंझनाएगा आवाज़, ठीक है। झंझ तो उसको ऐसे हाथ लगा के देख लिया जाता है किधर में मतलब टच हो रहा है, इधर या इधर, बॉडी में मतलब कहीं टच नहीं होना चाहिए। अगर इधर टच हो रहा है तो हल्के हाथ से ऐसे डाल के इधर का आप कर दीजिएगा, फिर ऐसे करिएगा तो देखिएगा सही हो जाएगा। और ज़्यादा हो जाएगा तो दूसरे साइड से हल्का सा ऐसे, मतलब ये बीचों बीच पत्ती रहना चाहिए। यही बॉडी में टच होता है तो बजिंग होता है, ठीक है। बहुत हल्के हाथ से करिएगा ताकि नहीं कस के करेंगे दूसरे साइड लड़ने लगेगा। बस हल्के हाथ से ये कर देंगे सही हो जाएगा। फिर इसी तरह दूसरा वाला जो लड़ रहा है, ठीक है, सब इसी तरह करके फिर आप ऐसे उसको बजा के ऐसे चेक कर लेंगे, वो खुद ही साफ आवाज हो जाएगा। फिर सब स्टॉपर अपना खींच के आप बजा सकते हैं, ठीक है।